الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے عزیز دوستو، میرے بزرگوں اور امت مسلمہ کی مقدس ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو آیات مبارکہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ایسی باتیں مجھ سے کہلوائے کہ جو ہم تمام کے لیے فائدہ مند ہو اور اس پر عمل کرنا ہم تمام کے لیے آسان ہو۔ میرے عزیز دوستو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کا منظر کشی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ قیامت کا منظر ہوگا اور اس وقت ہر ایک بندہ اپنے اعمال کے بقدر پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، کوئی اپنے ٹخنوں تک ڈوبا ہوا ہوگا، کوئی اپنے گھٹنوں تک، کوئی اپنے ناف تک، کوئی اپنے کندھوں تک، اور کوئی پورا کا پورا پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ سورج ڈیڑھ نیزے کے فاصلے پر ہوگا، اور ایسے عالم میں کہ جب ہر ایک نبی نفسی نفسی کا نعرہ لگا رہا ہوگا، ایسے عالم میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسا خطرناک منظر ہے کہ جس کو خود اللہ رب العزت نے شیء عظیم کہا ہے، کہ جب قیامت کا وقت آئے گا تو اس کو اللہ رب العزت نے شیء عظیم کہا ہے۔ اور اس وقت کے متعلق اللہ رب العزت نے اپنی کلام پاک میں ارشاد فرمایا کہ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ اس وقت کے متعلق اللہ رب العزت نے اپنے کلام میں فرمایا، یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه، کہ مائیں اپنے بچوں کو پھینک دے گی، حاملہ اپنے حمل کو ضائع کر دیں گی، ہر ایک اس اپنے مدہوش اپنا ہوش کھو بیٹھے گا، مدہوش ہوگا، بے ہوشی کے عالم میں ہوگا، ایسا لگ رہا ہو جیسے وہ نشے کی حالت میں، لیکن وہ نشے کی حالت میں نہیں ہوگا، یہ اللہ کا ایک عذاب ہوگا۔ یہ ایسا دن ہوگا کہ جس دن ہر ایک اپنے کو اپنے سے جدا کر دے گا۔ یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحب، اگر باپ ہے تو اپنے بچوں کو اپنے سے جدا کر دے گا، ماں اپنی بیٹیوں کو اپنے سے جدا کر دے گی، خاوند اپنی بیوی کو اپنے سے جدا کر دے گا، دوست اپنے دوست کو اپنے آپ سے جدا کر دے گا۔ ایسے عالم میں، ایسے خطرناک عالم میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جسے اللہ رب العزت نے اپنے عرش کا سایہ نصیب کیا ہوگا،
और अल्लाह के अर्श के साए में वो लुत्फ अंदोज हो रहे होंगे, ऐसे आलम में वो खूब मज़े उठा रहे होंगे, खूब मज़े उड़ा रहे होंगे। फरमाया कि वो लोग ऐसे लोग होंगे कि वो लोग ऐसे आमाल करने वाले हैं कि जिन आमाल के मुतालिक मैंने इस आयत मुबारका में इशारा दिया है कि الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية, कि वे फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि मेरा जो बंदा मेरे रास्ते में अपने अमवाल में से जो कुछ खर्च करता है, मेरे अजीज दोस्तों एक तो खर्च करना वो है कि जो अल्लाह ने हम पर फ़र्ज किया है, अल्लाह ने हम पर एक चीज़ फ़र्ज कर दी तो अब वो हमारे ऊपर लाजिम है। एक वो चीज़ है कि जो अल्लाह ने हम पर फ़र्ज नहीं की लेकिन इसके बावजूद हम कर रहे हैं, तो इस अमल के मुतालिक ये आयत मुबारका इरशाद फरमा रही हैं। इस आयत मुबारका में इरशाद बारी ताला है الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية, कि मेरा वो बंदा जो मेरे रास्ते में अपने अमवाल में से ऐलानिया खर्च करता है या चुप कर खर्च करता है, فلهم أجرهم عند ربهم, उनके लिए उनके रब के पास अजर है। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं उनको अजर दूंगा, और अल्लाह का अजर क्या है? अल्लाह का अजर मेरे अजीज दोस्तों दीगर आयत मुबारका में जो अल्लाह की तरफ से अजर है, सबसे पहला वादा मगफिरत का है। सबसे पहला वादा अल्लाह ने फरमाया कि ऐसे बंदों की मैं मगफिरत कर देता हूँ। दूसरा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि उनको मैं अपने फजल में से अता करता हूँ, और अल्लाह का जो फजल है मेरे अजीज दोस्तों ये बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह का फजल मिल जाना मेरे अजीज दोस्तों ये दुनिया के अंदर बहुत बड़ी नेमत है, और अल्लाह का फजल हमें अल्लाह के रास्ते में मालों को खर्च करने पर मिलता है। और इन लोगों के मुतालिक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब क़यामत का मंजर होगा तो ये लोग अल्लाह के अर्श के साए में, अल्लाह के अर्श के साए में दस्तरखान पर बैठे हुए होंगे और लुत्फ़ अंदोज हो रहे होंगे। और वो कौन है? ये वो हैं कि जो चुप कर अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, चुप कर ऐसा खर्च करते हैं कि अगर दाएं हाथ से दे रहे हैं तो बाएं हाथ को पता ना चले, ऐसा खर्च करते हैं मेरे अजीज दोस्तों। किताबों के अंदर एक वाकया लिखा है, मालिक इब्ने दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने यह वाकया बयान किया है कि मदीना मुनव्वरा का एक ताजर था, बड़ा नेक ताजर, वो रास्ते पर से गुजर रहा था, खजूरों का उसका तिजारत था, खजूरों की तिजारत किया करता था, उसके हाथ में खजूर का दाना है वो खा रहा है। अचानक सामने से एक साहिल आते हैं, वो कहते हैं भूख लगी है अल्लाह के लिए कुछ दे दो, तो उसके हाथ में खजूर का दाना है वो आधा खा चुका है और बाकी आधा वो उस साहिल को दे देता है, उस साहिल ने वो खजूर का दाना खा लिया। मेरे अजीज दोस्तों फिर बाद में जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने वसीयत की कि मेरा फलां माल और मेरा फलां बाग और मेरा फलां गोदाम ये अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर दिया जाए ताकि मुझे इसका सवाब मिलता रहे, और विरासत में अपने जो मीरास था वो तकसीम कर दिया, और वसीयत के मुताबिक वो बाग को अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर दिया। किसी ने उसको ख्वाब में देखा, उससे पूछा कि भाई तेरे बेटों ने तो तेरे वारिसों ने तेरे साथ बहुत अच्छा बर्ताव किया है, बताओ कि अल्लाह ने तेरे साथ क्या किया? तो वो ताजिर कहने लगा ख्वाब देखने वाले को कि यहाँ का मामला कुछ और है, यहाँ का मामला कुछ और है, यहाँ का मामला ऐसा है कि जो बंदा अपने हाथ से खर्च करता है उसके साथ एक अलग सा बर्ताव किया जाता है। मतलब मेरी पूरी जिंदगी के आमाल और मेरा ये बाग का सदका किया जाना, अल्लाह के रास्ते में वक्फ किया जाना ये एक तरफ, और वो आधा खजूर का दाना जो मैंने अल्लाह के रास्ते में एक साहिल को दिया था उसका सवाब एक तरफ। तो मेरे अजीज दोस्तों चुप कर सदका करने का, चुप कर किसी की मदद करने का मजा ही कुछ और है, मजा ही कुछ और है। एक वाकया किताबों में मैंने पढ़ा कि एक सुफियान सोरी रहमतुल्लाह यानी रास्ते पर से गुजर रहे हैं, बहुत बड़े इमाम हैं सुफियान सोरी रहमतुल्लाह यानी रास्ते पर से गुजर रहे हैं, उन्होंने देखा कि एक जगह पर जम्मे गफीर जमा है, वहां पर जाकर देखा, पूछा लोगों से क्या माजरा है,
कहने लगा कि शहजादा है, बादशाह का बेटा शहजादा, वो अपने लिए महल तामीर करने लगा है, उसकी संगे बुनियाद डाली जा रही है। तो शहजादा वहां पर मौजूद था। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह शहजादे के पास गए, शहजादे से कहने लगे कि ए शहजादे तू क्या कर रहा है? कहने लगा कि मैं अपने लिए महल तामीर कर रहा हूँ। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह पूछते हैं कि इस महल पर कितना कितना खर्चा आएगा, कितनी लागत आएगी? कहने लगे कि 2 लाख दीनार। 2 लाख दीनार इसका तखमीना है। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे कि तुझे मालूम है कि ये महल तामीर होने के बाद तू उसमें रहेगा या नहीं? तो वो शहजादा खामोश हो जाता है। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि ए शहजादे, अगर ये 2 लाख दीनार तू मुझे दे दे तो मैं तुझे एक ऐसे महल का वादा करता हूं कि जिसमें तू हमेशा हमेशा रहेगा और उससे तू निकाला नहीं जाएगा और तुझे मौत भी नहीं आएगी। वो शहजादा कहता है कि अगर बात इसी तरह है तो मैं ये 2 लाख दीनार मैं तुझे देता हूं, लेकिन शर्त यह है कि तूने मुझे ये बात लिख कर देनी है, मुआयदा करना है मेरे साथ। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह का ईमान देखिए, मालूम था कि अल्लाह का वादा है कि मग़फ़िरत है, फजल है, और सरकार का वादा है कि जो अल्लाह के रास्ते में देता है अल्लाह उसके लिए महल तामीर कर देता है। मेरे अजीज दोस्तों, सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह बैठ गए और कहा कि खुदा की कसम ये 2 लाख दीनार ये अल्लाह को दे रहा है और अल्लाह इसके लिए जन्नत में एक महल तामीर कर रहा है कि जिसके 60,000 दरवाजे होंगे। ये बात लिखकर उसके हवाले कर दी। उसने वो 2 लाख दीनार सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले कर दिया। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह ने पूरे मुल्क में ऐलान करवा दिया कि भाई सुफियान सोरी के पास सदक़े का माल आया है कि जो जो भी सदक़ात का मुस्तहिक है वो आकर सुफियान सोरी से अपनी जरूरत के मुताबिक सदक़ात लेते जाए। गुरबा आते गए, साइरीन आते गए, सदक़े का माल लेते गए, वो 2 लाख दीनार खर्च हो गए। 3-4 दिन बाद सुफियान सोरी रहमतुल्लाह यानी एक रात तहज्जुद के लिए उठे, जैसे पांव रखे जानेमाज की तरफ तो पांव के नीचे एक कागज लगा। उन्होंने जब वो रुका उठाया और रुके में देखा तो क्या उस शहजादे का मकतूब था और उसमें सुफियान सोरी रहमतुल्लाह यानी को जवाब दिया गया था कि खुदा की कसम तेरा रब भी सच्चा है, तू भी सच्चा है, आज रात मैंने ख्वाब में जन्नत के अंदर अपना महल देख लिया। तो मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का जो अजर है मेरे अजीज दोस्तों बहुत बड़ा है, और अपने अपने इन उजूर को ये खराब मत करें। फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तुग़तिलू सदक़ातिकुम बिलमन वल अदा, कि अपने सदक़ात को लोगों के को एहसान जतला कर और तकलीफ देकर बातिल मत करो मेरा अजीज दोस्तों, खराब मत करो। हम लोगों के साथ एहसान कर जाते हैं और फिर उसको एहसान जतलाते हैं, हम लोगों के साथ भलाई कर जाते हैं फिर एहसान जतलाते हैं कि मैंने तेरे साथ फला वक्त में ये काम किया था, आज तू मेरे सामने खड़ा है। मेरे अजीज दोस्तों, इससे अपने आप को बचाइए, इससे अपने आप को बचाइए, शैतान के मकर फरेब से अपने आप को बचाइए और अपने लिए ऐसा रास्ता इख्तियार करें जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी हमारे लिए पसंद किया है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमारे लिए पसंद किया है। मैं इन्हीं बातों पर इक्तफा करता हूँ। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।